सो गाइस, ये रहा तुम्हारा बाइक का दिलबर राइडर 001 का नया बाइक। ये अभी डिलीवर हो रहा है, बिल्कुल ब्रांड न्यू बाइक निंजा जेटेक्स 10R। यार ये बहुत लोगों का ड्रीम बाइक गाइस फाइनली मेरा आ चुका है। और गाइस इसके ऊपर एसी प्रोजेक्ट है, एग्जॉस्ट लगाया गया और आप ये सुनते हैं आवाज़ के साथ गाइस वो सब कान फाट जाएगा। तो गाइस अभी आप लोग एरो का एग्जॉस्ट सुनते हैं, एरो एग्जॉस्ट का तो गाइस वो तो इतना साउंड आती है, क्या ही बात है।